आपसे बात नहीं करनी। क्यों? नहीं करनी तो नहीं करनी ना। वजह भी होती नहीं करनी। क्यों उस लड़की से बात की? किस लड़की से? मेरे होते हुए उस लड़की से बात क्यों की? वो रास्ता पूछ रही थी। मुझे आपसे बात नहीं करनी, आप हमेशा यही करते। मुझ में क्या कमी है? उससे सिर्फ बात कर रहा था, लेकिन प्यार तो आपसे करता हूँ ना। कुछ भी बात भी क्यों की? जब मैं हूँ आपके पास, तो आपने उससे बात क्यों की? प्लीज मान जाए। नहीं मानना, मुझे बात ही नहीं करनी। आप हमेशा यही हम करते। कहीं बाहर रोज का थोड़ी हो गया ये। उसका नहीं होगा, मेरी बात तो सुने, इतनी प्यारी क्यों लग रही है? नहीं, फिर को मक्खन लगाने की जरूरत नहीं करनी मुझे आज बाल आपसे। स्ट्रेट करवाए ना? बिल्कुल नहीं करनी बात।